टिकट की मशीन जो खराब है स्टेशन पे, उस पे यात्री लोगों को बहुत ज़्यादा परेशानी होती है और गर्मी के कारण और बहुत लंबी लंबी लाइन लगनी पड़ती है। इसमें लोगों जो नागरिक हैं उनको बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है, तो उसको मशीन को ठीक कराया जाए। तीन मशीन खराब हुआ पड़ा है और गर्मी तो इतनी 43 डिग्री के आसपास है और यहाँ पे हमें टिकट खरीदने में बहुत मुश्किल हो रही है। तो इस चक्कर में तो कभी कभी ट्रेन भी छूट जाती है। हम तो आए उड़ीसा से एग्जाम देने के लिए, फिर भी यहाँ पे देखिए एक ट्रेन छूट गई, अभी 3 बजे है, तो इसलिए यह दिक्कत हो रही है गर्मी की वजह से। अगर कुछ इसमें इसके लिए तो अच्छा होता है। देखिए यहाँ पर जो 3 वार्निंग में से है, लेकिन उनमें से 2 खराब हो चुके हैं, ये भी एक ही अभी चालू है। तो यहाँ पर हमको टिकट खरीदने में तकलीफ हुआ, इसलिए हम यहाँ पर लाइन में खड़े होकर टिकट खरीदते हैं। तो अगर इसके ऊपर कोई एक्शन लिया जाए तो अच्छा होगा। लाइन लगा लो भैया, थोड़ी भीड़ दिखानी है। मशीनें खराब है, मशीनें खराब है ना, बाकी वही सोच रहा हूँ यात्रियों को परेशानी हो रही है। आप क्या कहते हैं?